I'm going to give an overview about COVID-19 pandemic. Till today, 15 May 2020, near about 44 lakh cases are registered. Out of them, 3.34 million deaths are happened because of COVID-19. And this disease spread across 188 countries, territories. And the recovery rate means how much people are recovered till now across the world is 1.58 million. So we are going to see one by one slideshow. If we see about the origin of this virus, the firstly it was came in the 1962 in the United States, and after that till today, the strain of virus which is present is different from that strain. तो पहला केस जो था इसका आया था ये जो कोविड 19 है 19 का मीनिंग होता है 2019 में ये डिस्कवर हुआ इसलिए इसका नाम है 2019 दैट इज कोविड 19 इट वाज फर्स्ट आइडेंटिफाइड इन दिस कोविड 19 इन दिसंबर 2019 इन वुहान ऑफ चाइना हुबेई प्रोविनेंस एंड बिफोर दैट विच आउटब्रेक वाज केम बिकॉज ऑफ कोरोना वायरस दीज आर गिवन हियर मीन्स वी कैन सी द विच आउटब्रेक केम इन 2012 15 and 18, it was because of MERS, COV, that is Middle East Respiratory Syndrome. CO stand for corona, V stand for virus, or the which strain of virus is present, currently present right now. It is labeled as NCOV, that is novel coronavirus, novel means new. Then the outbreak which came in 2002-2004 was SARS. Then right now, which pandemic we are suffering from, which outbreak is COVID-19. Then if we see about the epidemiology, we can see from where this initially these cases are identified and so on. Next. Now we are going to see about the structure of COVID-19. Viral particle has generally simple structure, that is genome plus protein coat around it. So here is the protein coat called as capsid and RNA as genome, and four types of protein is present on this coronavirus. Corona, it means a crown or sun, and virus means liquid poison. So these are the four proteins, that is nucleocapsid protein, spike protein, envelope protein, and membrane protein. These all four protein have the different function, like nucleocapsid protein bound to the RNA genome and make up the nucleocapsid, means covering around the virus. These are spikes. With the help of these spikes, this virus is going to attach the host. For that, spike proteins are there. These are critical for binding the host cell receptor to facilitate the entry of host cell. Then envelope protein interact with the M to form viral envelope covering around it. Then membrane protein, which develop the shape of viral genome. And this virus has RNA as genome, like HIV has. Then mode of infection, how this disease is going to spread from infected person to healthy person. Through respiratory droplets. If you see the respiratory droplet, infected person when he cough or sneeze or direct touch between the healthy person and infected person. This is the mode of transmission also there, means this possibility is also there. Then through fomites, with the help of fomites, disease can also spread. Respiratory droplets. Then direct contact with the infected person and indirect contact with the surface in the immediate environment or with the object which was used by the infected person. Like suppose any infected person is there and he is admitted in the hospital, and which are the equipment came in contact with the infected person, that instrument, on that instrument viral particle will alive up to a certain time. So that instrument can also transfer the disease, means if any healthy person is going to come in contact with that instrument. Which kind of instrument? The names are given, like endotracheal intubation, bronchoscopy, open suctioning, administration of nebulized treatment, manual ventilation before intubation, turning the patient into a prone position, disconnecting the patient from ventilator, non-invasive positive pressure ventilation, so on, like tracheostomy also. Then some evidences that COVID-19 infection may lead to intestinal infection. It means the infected person, if we identify his stool sample, if we take his stool sample, we can also get the viral culture from that feces. Means the feces of infected person can also transmit the pathogen. Then one study found that SARS-CoV-2, that is COVID-19,
can also allow on the cardboard up to 24 hours, on the plastic and steel up to 2 to 3 days, and on the copper vessel it can remain alive up to 4 hours. The next, what are the common symptoms? Most common symptom is fever. The person is suffering from fever, but 44% of the cases of infected person, when it came admitted into the hospitalized, so they didn't show the fever. It means exact fever will not be a cause, but it is there. Means 94% of the cases of the patients are, means which are suffering from this infection, they are having the fever. You know, like in many institutions, before any person is going to enter into the hospital, as a precautionary measure, the doctor will check their temperature with the help of that head-like gun, which uses the infrared rays to check the temperature. Head infrared gun, which will measure the temperature. Then loss of appetite, jo bhook lagna usko kam ho jayega, fatigue hoga, loss of smell because of nasal congestion. Nose jo runny nose ho sakta hai, nose ke andar mucus deposit hoga, jiske wajah se usko properly breathing nahi hoga. Oxygen properly agar nahi aayega, to usko और बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन होने के चांसेस है. साथ में वो जो फूड खा रहा है, फूड का कोई टेस्ट नहीं आएगा, ये और सीवियर होते जाता है. यहाँ पर 30% बताया, पर और आगे कॉम्प्लिकेट होते जाता है ये. देन शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ बिकॉज ऑफ नासल कंजेशन, कफ, कफिंग विथ स्पूटम, स्पूटम में ब्लड भी आ सकता है क्योंकि इन्फेक्शन हो सकता है और लंग्स में. देन मसल एक एंड पेन, मसल को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिलने की वजह से पेन होने के चांसेस ज़्यादा रहता है. देन सीवियर डिसीज, जैसे सीवियरिटी बढ़ते जाएगी, जैसे वायरल पार्टिकल बॉडी में बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे और क्या होगा, तो डिफिकल्टी इन वेकिंग, देन कन्फ्यूजन, ब्लूइश फेस और लिप्स, इसका भी रीज़न है ऑक्सीजन, कफिंग अप ब्लड, अभी मैंने बोला था जैसे पहले कफ आया था, जैसे जैसे सिम्टम बढ़ते जाएंगे, कॉम्प्लिकेट होते जाएंगे, उस समय माउथ में से ब्लड भी निकलेगा क्योंकि इन्फेक्शन हो जाएगा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है वहाँ पर. देन परसिस्टेंट चेस्ट पेन, डिक्रीज WBC, किडनी फेल्यूर, हाई फीवर, ये भी हो सकता है. देन ये थ्री कैटेगरीज दिए, मतलब पहले सिम्टम कैसे देखेंगे, फिर बाद में कैसे देखेंगे, फिर बाद में कैसा होगा. तो एवरेज नियर अबाउट 5 to 6 days जो रहता है, यानी कि जो इन्फेक्टेड पर्सन है, वंस वायरस उसके अंदर एंटर हो, 3 to 5 days तक कभी कभी सिम्टम नहीं दिखते, या सिम्टम दिखने के लिए 14 days भी लगता है, पर वंस वायरस एंटर हो जाता है ह्यूमन बॉडी में, तो ही इज एबल टू स्प्रेड द इन्फेक्शन, पर्सन बिकम इन्फेक्टेड. पर वायरस एंटर होने के बाद और सिम्टम दिखने के लिए जो टाइम लग रहा है, मीन्स एंट्री ऑफ पैथोजन इनटू द ह्यूमन टिल द टाइम इट विल शो द सिम्टम, दैट टाइम गैप इज कॉल्ड एज इंक्यूबेशन, उसको बोलेंगे इंक्यूबेशन पीरियड. देन क्या होगा, माइल्ड सोर थ्रोट, कफ, राइनाइटिस, राइनाइटिस मतलब इन्फ्लामेशन टू नोज, राइनो मींस नोज, डायरिया, फिर बाद में और बी कैटेगरी में फीवर, सीवियर थ्रोट, कफ, डायरिया हो सकता है. सीवियर कंडीशन में लंग को, हार्ट्स को, हार्ट को और अफेक्ट होगा. कैंसर भी हो सकता है, कैंसर के जैसा अगर ज़्यादा टाइम रहता है, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ कैंसर लाइक दैट. जिनका एज अबव 60 ईयर्स है उनके लिए और ज़्यादा अफेक्ट कर सकता है क्योंकि इम्यूनिटी एक क्राइटेरिया, जिसकी इम्यूनिटी कम होगी उस पर वायरस ये और अच्छी तरह से अफेक्ट कर सकता है. सीवियर कंडीशन, डिस्पोनिया मीन्स डिफिकल्टी टू ब्रीथ, चेस्ट पेन होगा, ड्रॉजी होगा मतलब नींद आती है बहुत ज़्यादा, वैसा लगता मतलब लेसीनेस, लो बीपी, ब्लड प्रेशर कम होगा, 120/80 के नीचे जाएगा वो, मतलब लो बीपी. साइनोसिस, अभी जो बोला था ब्लू शॉप फेस लिप्स, इसको कहा जाता है साइनोसिस. देन हिमाटोटाइसिस, इसका मीनिंग होगा ब्लड विथ कफ, मतलब कफ के अंदर ब्लड भी निकलेगा. देन चिल्ड्रन विथ ILI मीन्स इन्फेक्शन, वर्सनिंग ऑफ अंडरलाइंग क्रोनिक कंडीशन, सिम्टम्स क्रोनिक होते जाएंगे, ज़्यादा अफेक्ट करते जाएंगे. नेक्स्ट पैथोलॉजी, जो इन्फेक्टेड पर्सन है बिकॉज ऑफ COVID-19, उसकी डेथ होने के बाद जब उसकी ऑटोप्सी की गई पोस्टमार्टम, तो उसके बाद उसके अंदर क्या क्या ऑब्जर्वेशन मिले वो यहाँ पर बोले वाले. तो माइक्रोस्कोपी जो बड़ा क्या क्या दिखा उनको, तो प्लूरिसिटी, प्लूरिसिटी का मतलब होता है प्लूरिसी मीन्स इन्फ्लामेशन टू द लंग टिश्यू, लंग के जो टिश्यू होते हैं उसको इसने मेनली अफेक्ट किया वायरस ने. देन पेरिकार्डियाइटिस, पेरी का मीनिंग होता है अराउंड, कार्डियक का मीनिंग होता है कार्डियक मसल, मतलब हार्ट के जो मसल है उसको भी इन्फेक्शन करेगा.
देन लंग कॉन्सोडाइलेशन, मतलब जो लंग रहता है उसके अंदर वाटर फिल्ड अप होता है, इन्फेक्शन होता है, दैट इज कॉल्ड एज लंग कॉन्सोलिडेशन. देन पल्मोनरी इडिमा, इडिमा का मीनिंग होता है स्वेलिंग, पल्मोनरी मतलब लंग्स. देन फोर सीवियरिटी इन वायरल, इन वायरल वायरल निमोनिया कैन बी ऑब्जर्व, माइनर निमोनिया, माइनर सेरस एक्सुडेशन, माइनर फाइब्रिन एक्सुडेशन, सेरस एक्सुडेशन, फाइबर फाइब्रस फाइब्रिन एक्सुडेशन. फाइब्रिन मतलब हमारे अंदर जो फाइब्रिनोजन होते हैं ब्लड क्लॉट करने के लिए हेल्प करते हैं, उनका भी एक्सुडेशन होगा, वो भी निकल जाएंगे. सेरस एक्सुडेशन होगा उसके बाद, मतलब सेरस एक्सुडेशन का मीनिंग होता है जो थिन वाटरी लिक्विड जो निकलता है लंग्स, उसको कहा गया यहाँ पर सेरस एक्सुडेशन, थिन वाटरी क्लियर लिक्विड. उसके बाद माइल्ड निमोनिया, ये माइनर है, माइल्ड मतलब उसके थोड़े आगे की स्टेज. पल्मोनरी इडिमा अभी बोला, इडिमा मतलब स्वेलिंग, पल्मोनरी मतलब टिश्यू ऑफ लंग्स, पल्मोनरी मतलब लंग्स. देन न्यूमोसाइट हाइपरप्लासिया, न्यूमोसाइट हाइपरप्लासिया मतलब क्या होता है, एनलार्जमेंट ऑफ ऑर्गन या टिश्यू, जो ऑर्गन है वो लार्ज हो जाएंगे, उनकी साइज लार्ज होती है, या लार्ज अटिपिकल न्यूमोसाइट्स, न्यूमोसाइट्स मतलब टिश्यू ऑफ लंग, साइट का मीनिंग होता है सेल, न्यूमो मतलब लंग्स एयर, तो लंग के टिश्यू जो हो गए वहां पर भी अफेक्ट करेगा. इंटरस्टिशियल इन्फ्लामेशन विद द लिम्फोसाइटिक इन्फिल्ट्रेशन एंड मिल्टिन अनक्लेटेड जॉइंट सेल फॉर्मेशन, ये हो सकता है सीवियर निमोनिया, सीवियर हाइपोक्सीमिया, मतलब ऑक्सीजन कम आना, हाइपो मीन्स लेस, ऑक्सीमिया मीन्स ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की क्वांटिटी कम हो जाएगी बॉडी में. रीजन मैंने कहा है क्योंकि नेसल कंजेशन और म्यूकस ज़्यादा प्रोड्यूस होता है बॉडी में, इसलिए. देन हीलिंग निमोनिया, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एक्सुडेट इन अल्वियोलर कैविटीज और पल्मोनरी इन्फेक्शन. देन एपिडेमोलॉजी मतलब कितने केसेस माइल्ड में है, कितने केसेस सीवियर हो सकते हैं, क्रिटिकल हो सकते हैं, क्रिटिकल मतलब डेथ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है. यहाँ से हम मतलब एक मॉर्टल की डेथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मतलब डेथ रेट कितना हो सकता है इस डिसीज से. देन एपिडेमोलॉजी यहाँ पर बताया मोर्टेलिटी, ओवरऑल जो है वो 0.25 to 33%. देन 80 ईयर ओल्ड से, 80 ईयर से जिनका एज ज़्यादा है उनकी मोर्टेलिटी सबसे ज़्यादा है, सॉरी 14%. देन सीवियस कार्डियोवेस्कुलर डिसीज 10%. डायबिटीज मेलाइटस के जो पेशेंट है उनका मोर्टेलिटी रेट, डेथ रेट, वैसे लोगों की डेथ होने के चांसेस है 7%. द नेक्स्ट डायग्नोसिस, किसी पर्सन को कोरोना वायरस से उसको इन्फेक्शन हुआ, COVID-19 ही इज सफरिंग, वो आइडेंटिफाई करने के लिए डायग्नोसिस कैसे करते हैं, तो उसके लिए कौन कौन से टेस्ट है वो टेस्ट देखना. फर्स्ट टेस्ट है RT-PCR. स्मॉल आर का मीनिंग होता है रियल, आरटी का मीनिंग होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, ये एंजाइम का नाम है जो उस वायरस के अंदर रहता है, सेम एंजाइम HIV वायरस में भी रहेगा, उनको रेटिरो वायरस बोलते हैं. देन PCR, दैट इज पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, तो रियल टाइम रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज PCR. PCR मशीन का नाम है जिसके अंदर DNA को एम्पलीफाई किया जाता है, तो इससे भी डायग्नोस होता है कि पर्सन इज सफर फ्रॉम दिस इन्फेक्शन. देन ब्लड टेस्ट कैन बी यूज, बट दिस रिक्वायर द 2 ब्लड सैंपल टेकन 2 weeks अपार्ट, द रिजल्ट हैव लिटल इमीडिएट वैल्यू. ऊपर की टेस्ट मोर इम्पॉर्टेंट है. देन एंटीबॉडी टेस्ट एक्यूरेसी बोला इसका 70%. जो भी पर्सन को इन्फेक्शन हुआ तो जैसे वायरस उसके बॉडी में एंटर होता है तो बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज तैयार होते हैं उसके अगेंस्ट, तो ब्लड लेने के बाद जो एंटीबॉडीज हमारे अंदर तैयार हुए किस टाइप के, किस वायरस को वो अफेक्ट कर, तो उससे डिसीज डायग्नोस किया जाता है. देन FDA एंड यूनाइटेड स्टेट्स अप्रूव द फर्स्ट पॉइंट केयर ऑफ टेस्ट, ये आगे और बोलता हूँ, 20 मार्च 2020, यूज एट द एंड ऑफ माउथ फूड. देन चेस्ट CT स्कैन मे बी हेल्पफुल फॉर द डायग्नोसिस ऑफ COVID-19 इन इंडिविजुअल विद हाई क्लिनिकल सस्पिशियस इन्फेक्शन. कॉन्सोडाइलेशन क्या रहता है वो मैंने बोला आपको. देन डायग्नोस्टिक टेस्ट अभी बोला RT-PCR, गोल्ड स्टैंडर्ड डायग्नोसिस 100% स्पेसिफिसिटी, मतलब ये टेस्ट मोर रिलायबल है. पॉजिटिव रिजल्ट इन अर्ली फेज, लेटर कैन बी निगेटिव ड्यू टू द इम्यूनिटी डेवलपमेंट. इम्यूनिटी डेवलपमेंट हुई प्रॉपर ट्रीटमेंट के वजह से, या ऐसे मेडिसिन दिए जिससे पर्सन की इम्यूनिटी बढ़ जाए तो उससे ये इन्फेक्शन कम होगा और फिर बाद में निगेटिव टेस्ट आएगी. एक्सपेंसिव, टाइम कंज्यूमिंग, टाइम जो लगता है वो 6 to 8 hours लगता है. सेंसिटिविटी दिया है, फिर RT-PCR इज निगेटिव इन सस्पिशियस हाई, टेस्ट शुड बी रिपीटेड इफ पॉसिबली फ्रॉम लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट.
पॉजिटिव केसेस ग्रेटर देन 90% इन वन डे, वन टू डे, ये डेटा पढ़ने के बाद आपको समझ में आ जाएगा। रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट ये भी यूज कर सकते हैं, इसके अंदर एलिसा डैश IgM एक्टिव इन्फेक्शन एंड IgG पास्ट इन्फेक्शन, ये इम्यूनोग्लोबिन है। एलिसा मतलब पता है आपको, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो सर्वेंट आइसिन, IgM इम्यूनोग्लोबिन, ये दोनों इम्यूग्लोबिन है, IgM एंड IgG। कैन बी यूज एज स्क्रीन टेस्ट, पॉइंट ऑफ केयर टेस्ट, रैपिड टेस्ट, रैपिड टेस्ट HIV के लिए भी यूज करते हैं। दिस टेस्ट आर चीपर एज कम्पेयर टू PCR, कंबाइंड IgG प्लस IgM बेटर यूटिलिटी। पर इस टेस्ट का नुकसान क्या है, क्योंकि निगेटिविटी दिखाता है, ये वायरल पार्टिकल जो बॉडी के अंदर कम है, ये टेस्ट पॉजिटिव दिखाता है या निगेटिव दिखा सकता है, मतलब कॉम्प्लिकेशन है। स्पेसिफिसिटी लो है, क्रॉस इन्फेक्शन टू अदर कोरोना वायरस, क्योंकि कोरोना वायरस के डिफरेंट स्ट्रेन है, स्ट्रेन मतलब एक वायरस के अलग अलग कल्चर, जैसे एक फैमिली में 4-5 ब्रदर है, एक अच्छा है, एक थोड़ा बुरा है, एक बहुत बुरा है, तो मतलब एक ही फादर के 3 बच्चे हैं पर है अलग अलग, तो स्ट्रेन मतलब वायरस का कल्चर, तो उनकी पैथोजेनिसिटी अलग अलग रह सकती है। देन हाई रिस्क पेशेंट जिनका एज 60 के ऊपर है, तो विथ कॉमोरबिडिटीज और जिनका एज और 2% से 2 ईयर से नीचे, उनका भी डेथ रेट जो है वो ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि इम्यूनिटी, इम्यूनिटी सबसे मेन रीज़न है। देन अल्टर सेंसोरियम, CRP ग्रेटर देन 100, CPK ग्रेटर देन 2 times अपर लिमिट। ट्रीटमेंट ABC कैटेगरी दी वाली, पहले ओनली पैरासीटामोल मीन्स टेम्परेचर एंटीपायरेटिक का, टेम्परेचर कम करने के लिए। देन ऑल ILI मीन्स इन्फेक्शन यूज ओसिलामिविर। अब ये क्या, ये ड्रग काम को आता जाता, कनाडा में रेमिस्टिविर नाम का एक ड्रग यूज होता है पेशेंट को जल्दी क्योर करने के लिए, और रिसेंटली वो ड्रग इंडिया को भी सप्लाई हो रहा है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स, कोरोना वायरस के वजह से अदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन अगर हो रहे तो उनको क्योर करने के लिए एंटीबायोटिक्स यूज कर सकते हैं। स्टेरॉइड्स लेटर केसेस में यूज करेंगे, बेटर टू अवॉइड। ट्रीटमेंट बोला रहा, सिम्टोमेटिक RX, कौन कौन सा लगेगा डिसीज, HCQ, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, ये लगेगा BX मतलब दिन में 2 बार, कितना क्वांटिटी देना है वो लिखा है। टैबलेट एजिथ्रोमाइसिन, दिस इज एंटीबायोटिक, ये ड्रग काम का है। तो जो भी ऑल इन्फेक्शन है उसके अंदर ओलेस्टामिविर, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन या क्लोरोक्विन, ये जनरली मलेरिया के लिए ये ड्रग यूज होता है। क्लोरोक्विन, क्विनिन जो कंपाउंड होता है वो प्लांट से डिराइव होता है, सेकेंडरी मेटाबोलाइट है। एंड इंजेक्शन ऑफ एजिथ्रोमाइसिन। देन कोवैलेंट प्लाज्मा, कोवैलेंट का मीनिंग होता है कि जो पेशेंट रहता, जो रिकवर हो चुका पेशेंट, जिसको पहले इन्फेक्शन था HIV का, वो रिकवर हो गया, तो वो रिकवर कैसा हुआ, जो वायरल पार्टिकल उसके बॉडी में आया था उसके अगेंस्ट, उसके जो एंटीजन आया था वायरल पार्टिकल एंटीजन, तो उसके अगेंस्ट इन्फेक्टेड पर्सन में जो एंटीबॉडीज तैयार हुए थे उस एंटीबॉडीज को बाहर निकालना था। और एंटीबॉडीज हमको पता है प्लाज्मा प्रोड्यूस करता है, एवरी सेकंड में 2000 एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है। जो एंटीबॉडीज तैयार होता है वो ह्यूमरल इम्यून सिस्टम से तैयार होता है, तो वो प्लाज्मा इन्फेक्टेड पर्सन से, जिसने इन्फेक्शन के ऊपर जीत पाई है, जीत गया वो इन्फेक्शन, उसमें कम हो गया या पूरी तरह से कम हो गया, तो उसके अंदर का प्लाज्मा निकाल के हम हेल्दी पर्सन में डाल सकते हैं, उसको कहा गया कोवैलेंट प्लाज्मा। प्लाज्मा फ्रॉम रिकवर्ड पेशेंट, इफिशियंसी नॉट नोन, बट गेस है, और कुछ पेशेंट में हुआ कि उनका अच्छा हुआ, मतलब जो इन्फेक्शन था कम हुआ, जो इन्फेक्टेड पर्सन है, इन्फेक्टेड पर्सन है उसके अंदर ये थेरेपी यूज करने के बाद। वन स्टडी इम्प्रूव वायरल क्लियरेंस एंड ऑक्सीजनेशन बाय 12 डेज आफ्टर ट्रांसफ्यूजन, अनदर 5 to 6 पेशेंट डाइड विद इन 3 days डिस्पाइट ऑफ वायरल क्लियरेंस। अब ये थिंग थोड़ा सस्पिशियस लग रहा है कि मतलब इन्फेक्शन कम होने के बाद भी उनकी डेथ हो चुकी है कुछ पेशेंट के, रीजन क्या है। रीजन एक हो सकता है कि एक स्टडी में जो एक आर्टिकल मैंने पढ़ा था कि एक पेशेंट का पूरी तरह से क्योर होने के बाद भी वायरल पार्टिकल लंग्स में मिले, तो हो सकता है वैसा। देन डोज कितना देना चाहिए, बोला है 10 to 15 ml पर किलोग्राम ऑफ बॉडी वेट। नीड हाई टाइटर ऑफ न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज, लैक ऑफ इन्फेक्शियस पार्टिकल, जो प्लाज्मा उसके अंदर और इन्फेक्शियस पार्टिकल नहीं होने चाहिए कि जो दूसरा पर्सन जो इन्फेक्टेड है जिसके अंदर हम ट्रांसफ्यूज कर रहे हैं उसको और ज़्यादा कुछ इन्फेक्शन हो। AB ऑन RH कॉम्पैटिबिलिटी, ये देखना, यानी कि देखो प्लाज्मा है तो ये नहीं लगेगा उतना। देन वायरल क्लियरेंस, रिपीटिंग PCR ये करना पड़ता है, मतलब पेशेंट बाद में उसका रिकवरी हुआ या नहीं ये देखने के लिए।
RT-PCR should be done every 2 to 4 days until two consecutive results are negative. दो रिजल्ट नेगेटिव दिखने हैं, जो इन्फेक्टेड पर्सन है उसका दो बार अगर जब नेगेटिव दिखेगा तब उसको डिस्चार्ज कर सकते हैं. सिम्टोमेटिक पेशेंट आफ्टर रिजोल्यूशन ऑफ सिम्टम्स सैंपल शुड बी कलेक्टेड एटलीस्ट 7 डेज आफ्टर ऑनसेट ऑफ और आफ्टर 3 डेज विदाउट फीवर. असिम्टोमेटिक इन्फेक्टेड पर्सन द टेस्ट शुड बी डन एट मिनिमम आफ्टर 2 वीक्स. वायरस कैन परसिस्ट 7 to 12 डेज इन मॉडरेट एंड 2 वीक्स इन सीवियर केसेस. जिसमें सीवियर उसके अंदर बोला है 2 वीक्स मतलब 15 डेज से ज्यादा होगा. सो ऑन वुहान स्टडी मीन ड्यूरेशन ऑफ वायरल शेडिंग वॉज 20 डेज. लॉन्गेस्ट 37 डेज तक पार्टिकल शेड कर सकता मतलब जो इन्फेक्टेड पर्सन है. 50% पेशेंट शो वायरल शेडिंग इवन आफ्टर सिम्टम रिजोल्यूशन. साइड इफेक्ट इन्फेक्शन वॉल्यूम ओवरलोडेड देन फेब्रिल एंड एलर्जिक रिएक्शन. फेब्रिल मतलब सिम्टम ऑफ फीवर. एनाफिलेक्सिस मतलब प्रिवेंशन क्या कर सकते तो इन IgA डिफिशियंसी जिसके अंदर IgA इम्यूनोग्लोबिन कम है उसके लिए. प्रिवेंशन क्या है, प्रिवेंशन हमको पता है कि ड्रॉपलेट इन्फेक्शन. हेल्दी जो भी पर्सन है उसने प्रिवेंशन यूज करना बहुत जरूरी है क्योंकि ये डिसीज हमको पता है डायरेक्ट कॉन्टैक्ट थ्रू रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स फोमाइट्स डायरेक्ट कॉन्टैक्ट विद द इन्फेक्टेड इंस्ट्रूमेंट के कॉन्टैक्ट में आने से हो रहा है. तो प्रिवेंशन क्या करेंगे, हम वहाँ पर यूज करेंगे PPE किट मतलब पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट. वियरिंग मास्क, मास्क वियर करना है बट 24 आवर नहीं. अगर हम 24 आवर कब यूज करना, जब हम अगर जहाँ पे थ्रेटफुल कंडीशन है वहाँ पर है या कोई अदर लोगों के साथ है. बट वेन वी आर अलोन, अलोन अगर कहीं पर है जहाँ पे प्लेस क्लीन है स्टरलाइज है वहाँ पर मास्क उतना लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि कंटिन्यूस मास्क अगर लगाए वो भी क्या कर सकता है, ऑक्सीजन की कैपेसिटी जो है इनहेल करने की वो कम हो सकती है. देन कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन, हैंड वॉशिंग विथ सैनिटाइजर, अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर दैट इज गुड. वियरिंग ग्लोव्स गाउन, एयरबॉर्न प्रिकॉशन, आइसोलेशन ऑफ रूम विद द निगेटिव प्रेशर, यूज ऑफ क्लिनिकल ट्राइज फॉर द अर्ली आइडेंटिफिकेशन ऑफ पेशेंट विथ ARI, आइसोलेशन और कोहोर्टिंग ऑफ पेशेंट, देन यूज ऑफ PPE बोला ये. देन वन हेल्थ अप्रोच, कम्युनिकेशन एंड कोलेबोरेशन बिटवीन द कंट्रीज टू बिल्ड ट्रस्ट एंड एकेडमिक्स. प्रिवेंशन और वही बोला सोशल डिस्टेंसिंग, एटलीस्ट 1 to 2 meter का डिस्टेंस रखना क्योंकि 1 meter के अंदर ये डिसीज इजिली स्प्रेड होता है क्योंकि कपिंग के वक्त वायरल पार्टिकल का जो शेडिंग होता है उसका स्पीड ज्यादा होता है. नेक्स्ट फैटलिटी रेट बोला कि बाय एज कितना है. तो ये चार्ट देखे तो आपको समझ में आ जाएगा क्योंकि यंग एज के अंदर इम्यूनिटी ज़्यादा होती है तो डेथ होने के चांसेस कम होता है. इम्यूनिटी मैन है. और वैसे भी जैसा ये हमने HIV वायरस देखा वो भी क्या कर रहा था, इम्यूनिटी पर अफेक्ट कर रहा था. जब बॉडी के अंदर CD सेल जो है उनका काउंट 200 तक आएगा उससे कम होगा मतलब पर्सन इज सफर फ्रॉम HIV पार्टिकल. डिफरेंट कंट्रीज का रेट दिया है विथ रिस्पेक्ट टू हम इंडिया को कंपेयर कर सकते हैं. इंडिया में करंटली 81,000 केसेस एक्टिव है मतलब 81,000 केसेस टोटल रिपोर्टेड है. एक्टिव नहीं बोलेंगे क्योंकि उसके अंदर से कुछ लोग क्योर भी हो चुके हैं तो जिनका ट्रीटमेंट चालू है जो इन्फेक्टेड है अभी उनको कहेंगे एक्टिव केसेस. इसके बाद देखिए इस वायरस का अगर क्लासिफिकेशन देखें कहीं कहीं उस वायरस से क्लासिफिकेशन में लिखा है कि दिस वायरस इज स्प्रेड और इट्स ओरिजिन इट इज जूंटिक इन ओरिजिन. जूंटिक मतलब ये जो वायरस है वो एनिमल से स्प्रेड हुआ है. फिर बाद में कहीं पर क्लासिफिकेशन बीटा कोरोना वायरस बोलकर लिखा है मतलब बैट जो है उससे ये कहीं कहीं स्प्रेड हुआ है. और कौन से टाइप के बैट, तो जो हॉर्स शू शेप